पंकज टायर सर्विस, कालिंजर धाम, भारत पेट्रोलियम, नारायणी रोड। आज हम लोडर पिकअप गाड़ी का 715 का टायर कैसे बनाया जाता है शुरू से अंत तक बताएंगे। वीडियो पूरा देखें। इसमें हम खोलने से लेकर फिट करने तक पूरा बताएंगे, कैसे खोला जाता है, कैसे फिट किया जाता है। देख सकते हैं ये टायर हमारा खुल गया। थोड़ा हम स्पीड कर दिए, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है स्पीड ना करने की वजह से। थोड़ा हम स्पीड बढ़ा दिए हैं। इसकी नलकी ख़राब थी तो हम नलकी को हटा करके नई नलकी लगा रहे हैं उसी जगह पर। ये एक अंदर से ट्यूब डाल दिए हैं, नलकी भी डाल दिए हैं। अब हम नलकी को उस ट्यूब से बाहर निकालेंगे। ये नलकी बाहर आ गई। अब एक बाहर से और ट्यूब लगाएंगे। बाहर से ट्यूब लगाकर नट बोल्ट से, नट और एक वाशर से कस देंगे। हमारी नलकी रेडी हो जाएगी। नलकी रेडी करने के बाद फिर हम टायर फिट कर देंगे। टमाटर भाटा पाती है नलकी रेडी हो गई पूरी तरह से। अब हम टायर को फिट करेंगे। ट्यूब अंदर करने के बाद पहले नलकी सेट कर लेते हैं। नट और वाशर से नलकी को कस देंगे कि नलकी अंदर न जाने पाए। अब टायर लीवर द्वारा हम टायर को बैठा देंगे। ये हमारा टायर बैठने लगा। भाइयों, वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।